वालेकुम, क्या हाल है? कैसे हैं आप लोग? इंशाल्लाह आप सब ठीक होंगे। आज ही हम बनाने लगे हैं कपकेक्स। तो उसके लिए मैंने लिया है ये 2 कप मैदा और ये मक्खन लिया मैंने, और ये चीनी मैंने ग्राइंड कर ली है। 1 कप चीनी ली है। मिल्क पैक 1 पाव वाला लिया है। और ये जो है ये इसमें येलो कलर थोड़ा सा डालेंगे हम ज़्यादा, क्योंकि ये अंडे के बगैर होगा। जो कपकेक्स हम बना रहे हैं ना, वो अंडों के बगैर बना रहे हैं। तो ये मैं बिल्कुल एक चुटकी इसमें येलो कलर की डालूंगी, क्योंकि तो हमें ये बेकिंग सोडा चाहिए, बेकिंग पाउडर चाहिए, और ये फ्रॉस्टिंग के लिए मैंने मिल्क पैक की ये व्हिप क्रीम ली है और चीनी ग्राइंड कर ली है। अब सबसे पहले हम बटर को मेल्ट कर लेंगे। बटर मैंने मेल्ट कर लिया, और जी हमें इसमें डालने के लिए मैंने एक चुटकी सी ली है येलो कलर, और 1.5 चम्मच मैंने लिया है ये 1.5 टीस्पून बेकिंग पाउडर, और 1/4 लिया है टीस्पून ये बेकिंग सोडा। ये क्यों, सबसे पहले हम ये शुगर जो हम लोगों ने ग्राइंड की थी ये डालेंगे। पिसी हुई चीनी मैंने अंदर डाल दी। अब हमने जो मेल्टेड बटर है वो डाल देना है और इसको बीट कर लेंगे। अगर आपने अंडे भी डालने हो तो इस स्टेज पे आप सबसे पहले अंडों को आपको बीट करना पड़ेगा, फिर उसके बाद शुगर और साथ फिर बटर डाल के बीट करेंगे। अब इसमें हम मैदा डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालते रहेंगे, और इसमें साथ थोड़ा सा मिल्क भी साथ साथ ऐड करते रहेंगे। इस स्टेज पे मैं ये बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा और साथ सब वो कलर भी डाल देंगे। थोड़ा सा और मैदा इसमें ऐड करेंगे और साथ में थोड़ा सा और मैदा ऐड करेंगे। ऐसे थोड़ा थोड़ा मैदा मिल्क ऐड करते रहेंगे। अब 1 चम्मच हम इसमें वनीला एसेंस डाल देंगे और इसको दोबारा से बीट कर लेंगे। उधर से मैंने ओवन भी ऑन कर दिया। तो अब हम मटेरियल इन कप्स में डालते हैं। हम 1 कप के लिए ये वाली चम्मच एक लेंगे। ये 1 चम्मच भर के डालनी है, ठीक है। फिर इन्होंने फूलना भी होता है ऊपर। ये अब मैंने डाल दिया सब में। अब ये मैं ओवन मेरा गर्म हो गया, अब उसमें रखने लगी हूँ। कुछ मटेरियल बच गया है, वो हम ये बन गया, फिर वो भी कपकेक्स बना लेंगे। ये कपकेक्स हमारे रेडी हो गए हैं। सबसे आसान तरीका होता है इसका देखने के, ये पक गए कि नहीं। अंदर कांटा या छुरी डाल के इसको चेक कर लें। अगर ये साफ़ आए तो फिर सही है। जो बाकी मटेरियल बच गया उसमें मैंने थोड़ा सा कोको पाउडर डाला है। तो ये आप इसमें ज़्यादा भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने ज़रा थोड़ा डाला। ये अब थोड़े हैं इसलिए मैंने छोटी ट्रे में रख रही हूँ। इसको हम पहले स्लो करेंगे, फिर इसको मशीन को तेज़ कर देंगे। थोड़ी सी पिसी हुई चीनी डाली है। ये हमारे कपकेक्स रेडी हो गए हैं, और इंशाल्लाह आप लोगों को ये रेसिपी बहुत अच्छी लगेगी। आप ट्राई करें, बहुत इजी है। इंशाल्लाह अब नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।